वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है जी। बेटा आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम निशान है, मैंने आज होमवर्क वाला किया पहले टेस्ट है जिशान बेटा, एक क्वेश्चन भी आपसे पूछना है। आप हमें ये बताएं कि आउटपुट डिवाइसेस क्या होती हैं। कंप्यूटर से डाटा रिसीव करती हैं। हाँ वेरी गुड, शाबाश, ठीक है जी। ठीक है, स्टार्ट करें बेटा, वेरी गुड। यस जी, फटाफट लिखने, बेस्ट स्पीड आपने देनी है आज अपनी। अच्छा जी, स्पीड आई है बेटा 34 आपकी स्पीड है। इस हिसाब से आपका स्कोर चूँकि 40 से कम है तो आपको 25 में से 15 नंबर ही दिए जा रहे हैं। ठीक है जी, थैंक यू।